छोटी लड़की ने देखा कि बुद्ध की मूर्ति से बुरी ऊर्जा निकल रही थी। उसने उसे नष्ट करने के लिए अपनी लेजर आंखें सक्रिय कर लीं। फिर उसने एक जादू किया और मूर्ति को अपने हाथ में खींच लिया। पिता बहुत चिंतित हो गए क्योंकि उन्होंने इसे खरीदने के लिए $1 मिलियन खर्च किए थे। लड़की ने मूर्ति को तोड़ दिया जिसके अंदर एक शापित ताबीज था। उस अपराधी को खोजने के लिए वे एक साथ कंपनी चले गए। जैसे ही वे कार से बाहर निकले, एक बिलबोर्ड अचानक नीचे गिर गया। आदमी ने जल्दी से अपने शरीर के साथ उसे ढाल दिया। लड़की ने तुरंत एक जादू किया और बिलबोर्ड को जगह में जमा दिया। वह फिर हवा में उड़ गई और बिलबोर्ड को दूर फेंक दिया। उसके माता पिता इस दृश्य से चौंक गए। अगले दिन जब वे भोज में पहुंचे तो हर कोई उपहार लाया था। बुरी महिला ने लड़की के परिवार का मजाक उड़ाया क्योंकि वे उपहार नहीं लाए थे। तभी लड़की ने एक टोकन निकाला, लेकिन सभी को उस पर शक हुआ क्योंकि केवल राजघरानों के पास ही ऐसा टोकन होता है। ये साबित करने के लिए कि यह असली था, लड़की ने टोकन को एक बेसिन में डाला। अगले ही पल एक सुनहरा ड्रैगन हवा में उभरा और सभी लोग यह देखकर